पूरा ही लूज हो गया लूज हो गया। नेक को लेफ्ट साइड, बैक पेन भी है आपको कभी, कमर में दर्द नहीं? मेरे लगे सारा फोन जो खड़े तो सांस लो, छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, सीधा लेटो। उनका भी है। सेकंड का बताते हैं आप 5 मिनट्स के। रेणु, दिस इज अ लॉक दिस साइड, आप देख रहे हो ये लूज है आपका, ये वाला टाइट है। सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, बिल्कुल ढीला ढीला, छोड़िए, एक बार और सांस लीजिए, बिल्कुल ढीला छोड़ना है आपको, टाइट नहीं करना है। टाइट करेंगे तो फिर छोड़िए, ढीला छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, थोड़ा सा नीचे आ जाइए, नीचे शिफ्ट कर जाइए, बस बस। पानी कितना पीते हैं आप? कम पीते हैं? तो पीती रहती हूँ। पानी अच्छा पीना है आपको। इधर छोड़िए, गर्दन के पीछे लाइए हाथ, बिल्कुल ढीला छोड़िए, पानी ढीले छोड़िए, बस। सांस लीजिए, छोड़िए, उल्टा देखना है अभी आपको। थोड़ा सा नीचे की सर जाइए, हाथ पीछे दे दीजिए, हाथ दोनों पीछे दे दीजिए। गर्दन को एक तरफ घुमा लीजिए, धीरा छोड़िए, सांस लीजिए, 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 छोड़िए। मेरी तरफ करवट ले लीजिए, इस तरफ आराम से धीरे धीरे, नहीं पूरा हाफ इस तरफ घूमना है। नेक को इस तरफ लेके आना है, इधर घुमाना, दोनों हाथ से लॉक करना है, हाथ से
को इधर घुमाना है, ये ऐसे, ठीक है। इस वाले पैर को फोल्ड करना है, इस वाले को सीधा करना है। और फोल्ड, ये वाला आगे ले आइए, इसको आगे लाइए, हाथ में हाथ लॉक करिए, ऐसा ऐसा ऐसा, ढीला छोड़िए, थोड़ा सा आगे आ जाइए, आगे बस, इस वाले पैर को ढीला छोड़िए, आगे छोड़िए, बिल्कुल ढीला। आपको इस तरफ देखना है, इधर देखना है, और इधर। ये अपन एक पैर को दूसरे पे डालते हैं, इसको सीधा कर लीजिए, नीचे वाला लंबा, और इसको मोड़, बस ये ठीक। नीचे वाले पैर को सीधा करिए, नीचे वाला सीधा सीधा ऐसे ही कर ले पहले। हाँ, पहले वाला इसको सीधा, बिल्कुल सीधा। सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, पीछे बस, ढीला छोड़िए, गला आप दीजिए, ढीला छोड़िए, काम कीजिए अपने लिए। इसमें ऑरिक्यूलर में भी सारा बॉडी का सप्लाई उस पे देख सकते हैं, the occipital is down one side. न्यूज़ छोड़ दीजिए बिल्कुल, बस इधर घुमाइए, नेक इधर, न्यूज़ छोड़िए, नेक इधर, इस तरफ लेफ्ट, न्यूज़ छोड़िए, न्यूज़ छोड़िए, ढीला छोड़िए, बिल्कुल ढीला छोड़िए, बिल्कुल ढीला छोड़िए, खड़े होइए आप एक बार, हाथ खोलिए आपके उस तरफ फेस करिए, हाथ खोलिए, मेरे हाथ के ऊपर आपके हाथ लॉक करिए, कसिए आपकी उंगलियों को, इस उंगलियों के ऊपर कस लीजिए उंगली, आपकी उंगलियों में उंगलियां डालिए, मेरी नहीं, आपकी उंगलियों में, हाँ, आप कौनी को आगे नीचे लेके जाइए, और नीचे कौनी बिल्कुल चिपका लीजिए कौनी को आगे, सांस लीजिए, छोड़िए, अब वॉक करके देखिए कैसा लग रहा है आपके नेक में। इनको क्या है, कंधे ऊपर नहीं उठते, उठाओ 4-5 साल से, 4-5 साल से पूरा ही लूज हो गया था। लूज हो गया, हाँ? देखो पूरा सही लूज हो गया।